सो हेलो गाइज़, वेलकम बैक टू अवर न्यू वीडियो। कैसे आप लोग? सबको गुड इवनिंग गाइज़। तो फटाफट से निकलते हैं गाइज़। और जैसे कि आपने देखा कि मेरी चेन जो है कल परसों ढीली हो गई थी, आज कुछ ज़्यादा ही मतलब उसने टाइट कर दी है, बहुत ज़्यादा टाइट है। तो चलिए फटाफट से चलते हैं, थोड़ा ढीला कराते हैं, क्योंकि खड्डे में गाड़ी जब जा रही है तो बहुत ज़्यादा खटखट खटखट आवाज़ कर रही है। तो चलिए फटाफट से चलते हैं, क्योंकि उसकी शॉप बंद होने का भी टाइम हो गया है। अगर नहीं हो पाई तो बहुत दिक्कत हो जाएगी गाइज़। फटाफट से निकलते हैं गाइज़। फास्ट निकलते हैं भाई, फटाफट। सो गाइस देखते हैं गाइस। यार ये पता नहीं क्या नई दिक्कत आ गई है भाई। वो आवाज़ आ रही है, मेरा दिमाग हो रहा है ख़राब, खिटखिट खिटखिट खिटखिट। वो चेन ज़रा मैंने टाइट करवा दी थी, आई थिंक सो उसने चेन जो है बहुत ज़्यादा टाइट कर दी है। थोड़ी सी ढीली रहनी चाहिए शायद। तो देखते हैं। तो भाई फटाफट चलते हैं, क्योंकि उसका शॉप जो है बंद होने वाला है। और ये एरिया बहुत ज़्यादा बेकार है यार, ट्रैफिक ही ट्रैफिक पूरा। तो एक तो पूरा रोड ही ब्लॉक कर दिया इन लोगों ने। साइड में देखो, हर जगह पे आपको बाइक ही बाइक, गाड़ी गाड़ी, दुकानें। एक डिसिप्लिन नाम की चीज़ नहीं है इनके अंदर भाई। ऐसा नहीं है कि रोड ब्लॉक नहीं करे, क्या ही बंदे हैं भाई ये सब। चलो गाइज फटाफट चलते हैं। मेरी ड्रीम बाइक है भाई, MT। इसको ज़रा भी साला मैं खाना नहीं खाऊं भाई, लेकिन इसको पहले इसकी कमियां पूरी करूं। बहुत ज़्यादा खटखुट आवाज़ आ रही है यार। ये मेरे दिल पे लग रही है सीधा चोट। एक अच्छा हो गया गाइस कि यहाँ पे जो ये ट्रैफिक लगना बंद हो गया ना। ये फटाफट से चलते हैं भाई, लेकिन बंद नहीं कर दियो यार। रिक्वेस्ट करूँगा बस वो मिल जाए एक बार बस। ऐसे तो बंदा अच्छा कर देगा, लेकिन थोड़ा सा लगता है भाई इसको ना अनुभव कम है। ऐसा होना तो नहीं चाहिए था, लेकिन हो रहा है। कोई दिक्कत नहीं, कभी कभी भूल जाता है इंसान यार। चलो भाई पहुंच गए अपने ऑलमोस्ट। बस उसको पकड़ता हूँ भाई, जल्दी कर दे भाई ये। भग नहीं गया वो बंद करके। हाँ है भाई। यहाँ तो अलग ही सीन चल रहा है बाइक का। अरे खड्डे में जा रही ना, खड़खुड़ बहुत आवाज़ कर रही है भाई। एक मिनट चला के देखो। मेरे को ऐसा लग रहा है कि जब पहले नहीं है, टाइट करने के बाद से बहुत खड़खड़ कर रही है यार। खड्डे में डालोगे ना तो पता चल जाएगा। ख्याल रखते हैं भाई अपनी MT का। अब देखते हैं भाई क्या है, आने देते हैं। भाई आ रहा है वहाँ से।
इंजन फास्ट तो नहीं किया है, उतना ही ना। न्यूट्रल करूँ क्या, बैंड करूँ? चलने के टाइम पे है ना, चेन है ना, चेन ऐसा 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 हो रही है, अप एंड डाउन जा रही है। सो गाइस देख रहे हो, आज का थंबनेल भाई तुम्हारे ऊपर से। आज का थंबनेल भाई तुम्हारे ऊपर से। हाँ झुकाऊँ, एक मिनट। एक बार और राउंड मार के देख लो ना साजिद भाई, एक बार और राउंड मार के खड्डे में डाल के देखो। शाहिद भाई मार के देख लो एक राउंड। रश रिमूवल है क्या अपने पास? एक बात तो है गाइस कि जो MT है ना, वो भाई लो मेंटेनेंस बाइक तो है ही नहीं भाई, हाई मेंटेनेंस बाइक है। आप किसी से भी पूछोगे कोई आपको ये बताने वाला नहीं है, लेकिन मैं आपको क्लियरली ये जो है बताऊंगा गाइस कि MT-15 यामाहा की जो MT-15 है, R15 है, ये बहुत ही ज़्यादा हाई मेंटेनेंस बाइक है गाइस। इनकी सर्विस भी कम से कम 4000 से नीचे नहीं होती है, हकीकत बता रहा हूँ। इनकी 4th सर्विस के बाद है ना, 3rd सर्विस के बाद है ना, ये भाई आपको घसीटना शुरू कर देते हैं ये लोग, और बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव इनकी सर्विस होती है, और इनके लेबर चार्ज वगैरह बहुत ज़्यादा, मतलब इनके कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा है सर्विस वगैरह की। तो आप अगर यामाहा MT-15 लेते हो और R15 लेते हो तो ये सब सारी चीज़ों को ध्यान में रख के लेना गाइज, क्योंकि ये ओवर कॉस्टिंग करती हैं गाइज आपको। अगर आप सर्विस वगैरह करवाते हो, पार्ट्स वगैरह चेंज करवाते हो, तो ये चीज़ तो है भाई। ठीक है, ये आपको मोस्टली कोई बताने वाला नहीं है, लेकिन तुम्हारा भाई है, तुमको सब कुछ बताएगा भाई इसके बारे में। ठीक है, बाकी ओवरऑल देखी जाए तो बाइक एक नंबर है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। बाइक देखा जाए तो एक नंबर है भाई। देखो कहाँ कहाँ से आ रहा है भाई, अरे अरे भाई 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 भाई। हाँ एक मिनट एक मिनट एक मिनट। हाँ ये ढीला था क्या?
अरे माँ कसम साजिद भाई। हाँ क्या बात कर रहे हो? सो गाइस, जो चेन का था वो इशू नहीं था, इशू था इसका कि इसकी, ये जो है ना गाइस, इसका इशू था। किधर का गिर गया? तो ये गाइस समझ में नहीं आया, लेकिन बात इसी की थी, ये खड़खड़ खड़खड़ जो कर रहा है वो इसका कुछ था। झुकाऊं? ये जाली निकल नहीं सकती क्या साजिद भाई? ये खाली? तो क्या कपड़े को अंदर जाने का अरे वो तो चलेगा यार, कौन कपड़ा साड़ी पहन के कौन बैठने वाला है? अच्छा अच्छा, जितने भी है देख लो भाई, जो भी है। इसका था क्या? हाँ हाँ, कितना देने का है? हैंग करेगा तो कंटिन्यू आना है ना, वही मैं बोल रहा हूँ भाई, लेकिन कल से ही आई है भाई ये साला कोई खोला बोला तो नहीं? कितना देना भाई? ये लगाना हाँ नहीं पड़ेगा। हाँ साजिद भाई, नहीं ना? तो ये है भाई हमारे साजिद भाई की कहानी जो तो गाइस चलिए, वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई गाइस, उसके लिए सॉरी। तो गाइस निकलते फटाफट, वीडियो गाइस काफ़ी लंबी हो गई, बट ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई गाइस अपनी। वो अभी ज़रा सा खड्डे में डाल के देखेंगे। एक्चुअली कोई एक नट था जो अपने पीछे का जो मडगाट है उसका कोई नट निकल के गिर गया था गाइस, क्योंकि जब भी आप ओवर स्पीडिंग करते हो ना तो गाड़ी जो है ना नीचे की तरफ से वाइब्रेट होती है। हाँ भाई, आप कोई दिक्कत नहीं लग रही भाई, लेकिन चेन ज़्यादा ढीली तो नहीं है, ये भी देखना पड़ेगा भाई। ये सारी चीज़ें देखनी है गाइस। ठीक है, अब ज़्यादा टाइट करवाना भी ठीक नहीं है, अब इस सही है, परफेक्ट है। तो गाइस अब काफ़ी ठीक हो गया। अब मतलब क्लच वगैरह भी हार्ड नहीं लग रहा है, मतलब चेन थोड़ी तो टाइट थी ज़्यादा, इतना तो है गाइस कि, लेकिन अब जो ढीली की है ना थोड़ी सी, सही हो गई गाइस, मतलब क्लच अब अटक नहीं रहा है। तो चलिए गाइस फटाफट से निकलते हैं। तो गाइस अब आ रहा है भाई मज़ा चलाने में। मज़ा आ गया भाई साहब। अरे रे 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 भाई, अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, रोड बड़ा गंदा है भाई। ये तो देखा आपने बीच में कितने खड्डे थे उसके, खड़ खुड़ खड़ खुड़ खड़ खुड़। निकलते हैं भाई फटाफट से घर पे, और
टेंशन सॉल्व हो गई भाई। मेरा दिल बड़ा सुबह से बैठा जा रहा था भाई, ये क्या हो गया, क्या खटखट खटखट आवाज़ आ रही है। ठीक है, बहुत खर्चा हो गया है यार एमटी के चक्कर में। लेकिन एक बात है भाई, खर्चा तो आपसे करवा लेती है लेकिन फील भी वही देती है भाई, मज़ा भी वही देती है चलने में भाई साहब। नेक्स्ट लेवल की पावर है गाड़ी के अंदर, समझ रहे हो। ऐसे ही 200 सीसी को पीछे नहीं छोड़ देती है, बात है कुछ इसमें। मज़ा तो काफ़ी आ रहा है यार कसम से। एमटी का जो इंजन है ना काफ़ी रिलायबल है, बट यही है कि उसको अगर आप फर्स्ट सेकंड में अगर भगाते हो ना तो आपको भाई इंजन आपका काम जल्दी देने वाला है, ये चीज़ अपने ध्यान रख के रखो। फर्स्ट सेकंड थर्ड में आपको नहीं भगाना, जितना करना अवॉइड करना है। हाँ भाई, अगर आप भगाना चाहते हो ना फोर्थ गियर से स्टार्ट कर दो भाई, तो आपके इंजन पे ना लोड पड़ेगा लेकिन एकदम से लोड नहीं पड़ेगा। मतलब आप समझ रहे हो मेरा कहने का मतलब। सो भाई चलिए इस ब्लॉग को यहीं पर एंड कर देते हैं, वैसे भी वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है गाइस। तो चलिए मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय गाइस।